छोटे से शांत गांव में रामू नाम का एक मेहनती किसान रहता था। वह सीधा सादा, मेहनती और दिल का बहुत अच्छा इंसान था। उसके पास एक पालतू कुत्ता था जिसका नाम था रेक्स। रेक्स न केवल रामू का वफादार साथी था, बल्कि उसके जीवन का अभिन्न हिस्सा बन चुका था। गांव वाले अक्सर कहते थे कि रामू और रेक्स की जोड़ी एक मिसाल है। रेक्स बहुत समझदार था। वह रोज सुबह रामू के साथ खेतों पर जाता, घर की रखवाली करता और किसी भी अनजान व्यक्ति को घर के पास फटकने नहीं देता। जब भी रामू उदास होता, रेक्स उसे चुपचाप देखता और उसकी गोद में सिर रख देता, जैसे वो कह रहा हो, मैं हूं न, मालिक। एक दिन रामू को अपने खेत के पास के जंगल में जाना पड़ा। उसे लकड़ियां काटनी थीं। रेक्स हमेशा की तरह उसके साथ था। जंगल में गहराई तक जाने के बाद रामू लकड़ियां काटने लगा और रेक्स इधर उधर सूंघता घूमने लगा। तभी अचानक झाड़ियों के पीछे से एक भयानक दहाड़ सुनाई दी। रामू घबरा गया और देखा कि एक विशालकाय शेर उसकी ओर झपट रहा है। रामू के हाथ पांव फूल गए। उसके पास न तो कोई हथियार था, न ही भागने का रास्ता। लेकिन तभी रेक्स बिजली की गति से आगे आया और शेर के सामने खड़ा हो गया। उसने भौंकते हुए शेर पर हमला कर दिया। शेर और रेक्स के बीच भयंकर लड़ाई शुरू हो गई। रेक्स ने अपनी पूरी ताकत लगा दी, लेकिन शेर बहुत ताकतवर था। लड़ते लड़ते रेक्स बुरी तरह घायल हो गया। आखिरकार शेर हारकर जंगल की ओर भाग गया। रामू भागकर रेक्स के पास पहुंचा। रेक्स जमीन पर पड़ा था, उसका शरीर खून से लथपथ था। उसकी सांसें धीमी पड़ चुकी थीं। रामू ने उसे गोद में उठाया और जोर जोर से रोने लगा। रेक्स, मेरी जान बचाकर तू खुद मर गया। तू मुझे छोड़कर नहीं जा सकता। रामू की आंखों से बहते आंसू रेक्स के चेहरे पर गिरने लगे। तभी रेक्स की आंखें हल्की सी खुलीं। उसकी पूंछ धीरे धीरे हिली और उसने रामू की हथेली चाटी। रामू की खुशी का ठिकाना न रहा। वह चिल्लाया, रेक्स जिंदा है। मेरा बहादुर रेक्स जिंदा है। गांव लौटने पर सबने रेक्स का सम्मान किया। गांव के बुजुर्गों ने उसे शेर से लड़ने वाला शेर कहा। रामू ने रेक्स के इलाज में कोई कसर नहीं छोड़ी। कुछ ही हफ्तों में रेक्स पूरी तरह ठीक हो गया और पहले की तरह फिर से रामू के साथ खेतों में दौड़ने लगा। ये कहानी बताती है कि असली वफादारी न शब्दों से जताई जाती है, न दिखावे से बल्कि कर्मों से। रेक्स जैसे दोस्त जिंदगी में एक बार मिलते हैं,